यार इसमें कुछ खिलौने दबे हुए हैं और आप देखिए यार इसमें कुछ दिख रहे हैं। अरे ये देख सकते हैं दोस्तों क्या निकल रहा है इसमें में से। चलिए ये है दोस्तों मास्टर ट्रक। अरे यार इतनी अच्छी गाड़ी है, देख सकते हैं। गो और बच्चों देखिए, देखते हैं साइड से, देखते हैं क्या है इसमें। ये देखिए दोस्तों, स्टॉप। जो ये है हेलीकॉप्टर। अरे इतना नया नया देख सकते हैं, स्टिकर अभी नहीं टूटा हुआ है बच्चों, देख सकते हैं। काफ़ी अच्छा किन को लगता है इसमें बैठना, काफ़ी अच्छा। मतलब देखिए इसको, चलिए गो करते हैं। अब और देखते हैं बच्चों इसमें क्या क्या है अभी दबा हुआ नीचे। तो वीडियो पर बने रहें बच्चों लोग, और काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो है। अरे यार ये आ गई है दोस्तों नया ये डंपर ट्रक है दोस्तों, माटी ढोने वाला। इसमें भर दिया जाता है ये डंपर। देख सकते हैं यार बच्चों लोग, इतना अच्छा है। और पिंक कलर की है दोस्तों, काफ़ी अच्छी ये डंपर है। और बच्चों देखते हैं इसमें क्या है अभी। ये देखिए दोस्तों, अरे ये क्या है दोस्तों। स्टॉप। ये देखिए बच्चों, अरे यार ये तो ट्रैक्टर है खेत में जोतने वाला, देख सकते हैं बच्चों। यार कितना प्यारा ट्रैक्टर है, रेड कलर का। पीछे देख सकते हैं टाली येलो कलर की बंधी हुई है। अरे यार देखिए, हाँ तेरे। और इसमें देखें, अरे यार और इसमें क्या हुआ है अभी देखिए। अरे यार देख सकते हैं येलो कलर का, देख सकते हैं ये कछुआ है दोस्तों, काफ़ी अच्छा है, अभी नया है दोस्तों। तो चलिए चलते हैं।